औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों आज 23 तारीख 7वां महीना अल्हम्दुलिल्लाह। आज अख्तर गोट फार्म आपके लिए नायाब नस्ल की जातन बकरियां, गुलमरा नस्ल, हिरन क्रॉस, टेडी, टापरी, हर क्वालिटी के जानवर लाया हूँ। जाना नहीं, वीडियो एंड तक देखना। शुरू करेंगे अल्लाह पाक का नाम लेके और प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेके शुरू करेंगे। वीडियो एंड तक देखें, पूरी देखें। और जिससे भी लेते हो दोस्तों तसल्ली करके लें, जान पहचान करके लें, ज़मानत लेके लें। वीडियो कॉल पर जानवर देखें अगले बंदे के पास हैं या नहीं है। ऐसे पैसे किसी को मत लगाना जब तक वीडियो कॉल पर जानवर नहीं देखो। अगर अगला बंदा बोला भाई 1 घंटा लगेगा, 2 घंटा लगेगा, फिर मैं फार्म पे जाऊंगा, तब तक पैसे मत लगाना जब तक वो वीडियो कॉल पर जानवर नहीं दिखाता है। तो शुरू करते हैं दोस्तों। तो माशाल्लाह माशाल्लाह आज दोबारा माल आ गया दोस्तों। इंशाल्लाह अनकरीब माल आता रहेगा और इंशाल्लाह बिकता रहेगा आप लोग की दुआओं से, मोहब्बत से। दोस्तों आज माशाल्लाह मेरे पास एक बकरी आई है जिसका चड्डा देखें दोस्तों। दूध की गारंटी है, मगर इसमें है कि दोस्तों बेरी के कांटे वगैरह लगे हैं। तो ये है कि आपको सरसों का तेल या कोपरे का तेल वगैरह वो पैड ऑन लगाते रहना, क्योंकि वो जिस एरिया से मैंने लिए वो बोल रहा है कि भाई ये जहाँ से आई है बेरी के कांटे वहाँ पे बहुत है तो बकरी को लगे, मगर दूध की गारंटी है माशाल्लाह। बकरी का चड्डा नवाबी और बच्चा देखें यार, ये दूध का पला हुआ है, नर बच्चा है दोस्तों, चश्मे वाला बच्चा है दोस्तों, VIP डबल हड्डी में बच्चा है दोस्तों। ये देखें दोस्तों, बकरी को थोड़ी मेहनत करनी पड़े। जो खिलाड़ी बंदा है वही राब्ता करे दोस्तों, जो उसको पैड ऑन लगाए सुबह शाम और कोपरे का तेल लगाए। दोस्तों दांतों में 6 पे अभी आई है, दूसरे प्यांत में इंशाल्लाह इस कीमत में आपको दूंगा कि 2-3 महीने के बाद ये बच्चे के पैसे इंशाल्लाह सिर्फ और सिर्फ 65,000 में पड़ेगी दोस्तों। बच्चे के साथ 65,000। सिर्फ ये है कि कोपरे का तेल वगैरह पैड ऑन वगैरह लगानी पड़ेगी आपको। बकरी का इंशाल्लाह जवाब नहीं है। चड्डे का माशाल्लाह नवाबी चड्डा बकरी का दोस्तों। तो किसी दोस्त को चाहिए, नंबर मेरा स्क्रीन पे चल रहा है। आज वीडियो एंड तक देखना। आज तो ऐसी नस्लें लाए हूँ दोस्तों जो इंशाल्लाह एक ऐसी नस्ल लाए हूँ कि इस एरिया के अंदर कोई ना लाया होगा ना लाएगा दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 65,000 में बकरी मिलेगी बच्चे के साथ। किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए रब्ता करें दोस्तों। ये बच्चा खाली देखें इसका, दांत खोले बकरी का। 6 पे भी दोस्तों आ रही है बकरी, अभी हुई नहीं है दोस्तों। तो किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए रब्ता करें दोस्तों। ज़रा एक बकरी का चड्डा करीब से दिखा देता हूँ आपको। बच्चा खाली देखें यार, ये चड्डा देखें बकरी का। तो किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए रब्ता करें। सिर्फ और सिर्फ 65,000 में बकरी बनेगी दोस्तों। VIP चड्डे के साथ बकरी और VIP बच्चा है दोस्तों बकरी का। तो सिर्फ और सिर्फ 65,000 में बकरी मिलेगी बच्चे के साथ। तो जाना नहीं, वीडियो एंड तक देखें इंशाल्लाह। आज तो माल नवाबी शौक है दोस्तों। आज ऐसी नस्ल एक लाया हूँ कि दिल खुश हो जाएगा दोस्तों आप लोगों का। तो देखते हैं, मज़ीद देखने जाना ही नहीं, आज वीडियो पूरी देखें दोस्तों। जी दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह आज मेरे पास लैला बकरी आई है। लैला दोस्तों असल जातन में तोते नाक वाली दोस्तों, 1 नंबर पट, जो पहले ही माशाल्लाह नर बच्चा दिया है दोस्तों। VIP बच्चा देखा, जरा बाहर निकालें बच्चे को, छोड़ें जरा बाहर आराम से। ये देखें दोस्तों, ये देखें दोस्तों, ये देखें दोस्तों, 1 नंबर क्वालिटी में जातन पट मेरे पास आई है दोस्तों। जो समझे वही रब्ता करे बकायों के लिए। तो दोस्तों बकरी आम बकरी होती है, जो समझे वही रब्ता करे। जिसने ये नस्ल पाली है, जिसने ये नस्ल देखी है दोस्तों, उसको पता है ये निमाशी बकरियां दोस्तों, क्योंकि ये हर बकरी हर बंदा लाता भी नहीं है। ये महंगी नस्ल है दोस्तों। ये मुझे जो नस्ल कहीं से मिल गई तो दोस्तों मैंने भी ले ली दोस्तों, मगर रेट इसका ऐसा है कि रेट फाइनल होगा, रेट में कोई कमी पेशी नहीं होगी दोस्तों। ये लाखों रुपए का खाली बच्चा बनेगा नर इसका दोस्तों। ये असल क्वालिटी में जातन 4 दांत अभी हुई है, पहला बच्चा दिया इसने, नर बच्चा दिया दोस्तों। इधर चला, ये देखें दोस्तों, रेट इसका अगर मंडी में दोस्तों होता तो कम से कम 1.5 लाख रुपया दोस्तों। अगर ये मंडी में होती तो इसका 1.5 लाख रुपया मूल्य होता या 2 लाख मूल्य होता, मगर अख्तर गोट फार्म आपको देगा सिर्फ और सिर्फ 80,000 में। मगर रेट फाइनल है, रेट में कोई कमी पेशी नहीं है। तो सिर्फ और सिर्फ 80,000 में पड़ेगी दोस्तों। रेट फाइनल है, रेट में कोई कमी पेशी नहीं होगी। जो समझे वही रब्ता करे बकायों के। आम बकरियाँ जैसे होती है, आम जैसे बोलते हैं ना शौक, भाई फिलाने के रेट अच्छे होते हैं फिला लें, मगर चीज़ का कोई पता नहीं है, खाली रेट को देखते हो। सिर्फ और सिर्फ 80,000 में ये आपको लैला बकरी मिलेगी। किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए रब्ता करें दोस्तों। इससे कमी पेशी एक 500 का लोड भी नहीं होगा दोस्तों। तो दोस्तों किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए रब्ता करें। रेट फाइनल है, रेट में कोई कमी पेशी नहीं है। जी दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह आज मेरे पास वो नस्ल आई है दोस्तों जो ना हर इंशाल्लाह इस एरिया के अंदर ना कोई लाया होगा ना कोई लाएगा दोस्तों। गुलमरा नस्ल के हिरन क्रॉस का जोड़ा मेरे पास आया, नर मादी दोस्तों। माशाल्लाह माशाल्लाह दोस्तों, ये वाली 4 दांत है, इससे लगी हुई है 2 दांत है। असल क्वालिटी में गुलमरा
मेरे पास आई हुई जोड़ी दोस्तों। रेट एक ही होगा, रेट में कोई कमी पेशी नहीं है दोस्तों। 1,40,000 में जोड़ा पड़ेगा। जो समझे वही रब्ता करे, जिसने रखा होगा वही रब्ता करे। सिर्फ और सिर्फ 1,40,000 में जोड़ा पड़ेगा। ये वाली मादी है, परले वाले से लगी हुई है दोस्तों। ये देखें दोस्तों, ये वाला नर है दोस्तों, परली वाली मादी है। किसी दोस्त को चाहिए इनके लिए रब्ता करें। मगे बगे इधर, ये देखें दोस्तों, एक नंबर क्वालिटी में गुलमरा मेरे पाया था दोस्तों। ये चीज़ ना कोई लाया होगा इस एरिया के अंदर, ना कोई लाएगा। ये चीज़ आती नहीं है दोस्तों, किस्मत से मिली है। किसी दोस्त को चाहिए, मेरे पास बहुत आर्डर भी नस्ल का था, मगर ये भी जो भी पहले फ़ोन करेगा दोस्तों उसके नसीब में है। नर मादी जोड़ा है दोस्तों। इसके ही आप रेवड़ बना सकते हो। ये बकरी इस बकरे से लगी हुई है, इसके ही आप बच्चे निकाल के आपका अपना रेवड़ बन सकता है दोस्तों। तो किसी दोस्त को चाहिए इनके लिए रब्ता करें। रेट फाइनल है 1,40,000 में। जो समझे वही रब्ता करे। बकायों के लिए तो आम टेढ़ी बकरियाँ ना, जैसे रेट लगा होता है वही रेट समझेंगे, मगर जो समझे वही रब्ता करे। बकाया कोई रब्ता नहीं करे। जिसको समझ में रेट आता है वो ओके करके टोकन लगाए और अपने पास मंगाए। इससे कमी पेशी नहीं होगी। किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए रब्ता करें। जाना नहीं, वीडियो एंड तक देखें। अभी इंशाल्लाह और माल भी, एंड वाला जानवर भी आज आपके काम का निकलेगा दोस्तों। ये देखें दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 1,40,000 में। तो आइए मजीद देखते हैं दोस्तों। जी दोस्तों, तो एक दूसरी शहजादी जोड़ी मेरे पास आई है दोस्तों। ये कमांडो बकरा झातन में मेरे पास आया है। इसका नकोड़ चेक करें, इसका झालर देखें माशाल्लाह, और कलर देखें। कमांडो में झातन और इसके साथ एक नंबर क्वालिटी में माशाल्लाह झातन पट मेरे पास आई है। खीरी बच्ची है दोस्तों। और ये जोड़ा ऐसा है कि दोस्तों दिल खुश हो जाएगा दोस्तों आप लोगों का। इंशाल्लाह ऐसी चीज़ ना कोई इधर लाता है, ना कोई लाएगा दोस्तों। ये अख्तर गोट फार्म है जो आपके लिए ढूंढ ढूंढ कर ऐसी नस्लें निकाल के लाता है। टू कापी तो बहुत करते हैं, मगर दोस्तों असल कोई ला के दिखावे ना। ये देखें दोस्तों, एक नंबर क्वालिटी में दोस्तों। जोड़ी का रेट भी ऐसा है कि दिल खुश हो जाएगा दोस्तों आप लोगों का। तो दोस्तों जोड़े का एक ही रेट होगा, कमी पेशी नहीं होगा। सिर्फ और सिर्फ 80,000 में जोड़ा। अलग से कोई बकरा लेगा 45,000 रुपये, पट कोई लेगा 35,000 में दोस्तों। रेट फाइनल है। जिसको समझ में आए टोकन लगाए और जानवर मंगाए दोस्तों अपने पास। ये देखें, ज़रा करीब से दिखा देता हूँ उसका। माशाल्लाह माशाल्लाह, 80,000 रुपये की जोड़ी है। किसी दोस्त को चाहिए, ये अलग से कोई लेगा 45,000। कार्गो अलग से लगेगा दोस्तों 2500। पंजाब के दोस्तों अगर नज़र आ रहे कोई लेना चाहे तो 5,000 रुपये कार्गो 85,000 में पड़ेंगे। करना माशाल्लाह। ये देखें दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 45,000 में। ये समझ में आए किसी को, इसके लिए रब्ता करें। अगर पट किसी को चाहिए तो पट 35,000 रुपये में। ये देखें, असल कोड यही लाखों में बिकती है बाद में दोस्तों। यही चीज़ हम लोग बाद में बेचते हैं जब गबन तैयारी पे आए तो लाख 1,20,000। आज आपको 35,000 में मिले, सिर्फ तैयार करें और इसको इंशाल्लाह बेचें। कल को इसकी फसलें निकाल के इसके बच्चे भी बेचोगे तो आपके पैसे ज़ाया नहीं है दोस्तों। ये देखें दोस्तों, कमांडो बच्चा झातन में नायाब कलर में दोस्तों, नायाब पट है दोस्तों। ऐसी क्वालिटी अख्तर भाई आप लोग लाता है। सिर्फ और सिर्फ 80,000 में। नंबर मेरा ऊपर चल रहा है आईडी के ऊपर, जिसको भी चाहिए रब्ता करें। जी दोस्तों, तो एक और जोड़ा मेरे पास आया है, लैला मजनू दोस्तों। ये है लैला और ये है मजनू बच्चा दोस्तों। ये देखें दोस्तों, कमांडो बच्चा दोस्तों, वीआईपी कलर में झातन। कलर चेक करें दोस्तों, नायाब कलर एक ही लाता है वो अख्तर गोट फार्म है दोस्तों। आप लोगों के लिए नायाब नायाब चीज़ निकाल के लाता है। ऐसी चीज़ है दोस्तों जो इंशाल्लाह ना कोई लगाएगा ना कोई लाएगा दोस्तों। नकोड़ चेक करें, कलर चेक करें। ऐसे कलर में लाने वाले को चैलेंज करूंगा। लोग तो इनाम देते हैं पता नहीं क्या क्या, मगर मेरे पास इनाम नहीं है भाई। मगर इंशाल्लाह ला के दिखावे, सलाम करूंगा भाई। ये देखें दोस्तों, ये देखें, जोड़ी पड़ेगी 85,000 रुपये में दोस्तों। 85,000 में जोड़ी। सिर्फ बकरे के पैसे ले रहा हूँ। ये बकरी समझो फ्री है। अगर ये किसी और के पास ये बच्चा होता है तो दोस्तों इसकी डिमांड बड़ी होती, इसकी पता नहीं क्या ऑफर होती। मगर दोस्तों सिर्फ और सिर्फ 85। अलग से कोई बच्चा लेगा 50,000 रुपये का है। बकरी कोई पठ लेगा तो 37,000 रुपये की, मगर कोई कट्ठे लेगा तो 85,000 रुपये में। तो सिर्फ और सिर्फ दोस्तों 85,000 रुपये में जोड़ी पड़ेगी। किसी दोस्त को चाहिए इनके लिए रब्ता करें। ऐसी चीज़ ना लाया होगा ना कोई लाएगा दोस्तों। मैं दावे से कहता हूँ, ये कोई कलर निकाल के दिखावे, कोई ऐसा चीज़ निकाल के दिखाए दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 85,000 में किसी दोस्त को चाहिए। नंबर आईडी के ऊपर चल रहा है, इस पर रब्ता करें। अख्तर गोट फार्म से ज़रूर रब्ता करें। जी दोस्तों, माशाल्लाह माशाल्लाह, आज मेरे पास वो चीज़ लाया हूँ दोस्तों। इसका जिस्म बकरे का देखें, नायाब कलर में, झालर देखें, बदमाशी चेहरा दोस्तों। ये देखें, और ये बच्चा है दोस्तों, अभी तकरीबन 8 महीने का बच्चा है दोस्तों। ये देखें, खीरा बच्चा 8 महीने का। और जिस्म देखें, वजूद देखें। काफ़ी दोस्त बोलते हैं अख्तर भाई कोई फार्म क्वालिटी वाला जानवर लाऊं किसी को पलाई पे देवे। दोस्तों ये चीज़ आज ऐसा ज़रा चला के दिखाएं, चाल तो दिखाएं बच्चे की। ज़रा कान से छोड़े से चलें। ये देखें दोस्तों, जिस्म के अंदर हड्डी नज़र नहीं आ रही है दोस्तों। ऐसा जिस्म है कि हड्डी नज़र ही नहीं आ रही है। ज़रा चला के इधर देखें। ये देखें दोस्तों,
झालर देखें, बच्चे की खूबसूरती, कलर देखें, नायाब कलर में बच्चा है दोस्तों। तो दोस्तों रेट सिर्फ और सिर्फ एक ही होगा, कमी पेशी नहीं है। 70,000 रुपये का पड़ेगा दोस्तों। जाने दे, उसकी जगह ही वहाँ पे बैठनी है। सिर्फ और सिर्फ 70,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए रब्ता करें दोस्तों। फाइनल रेट है, कमी पेशी नहीं होगी। किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए रब्ता करें दोस्तों। ये देखें दोस्तों, बदमाश बच्चा है दोस्तों। ये देखें दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 70,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए रब्ता करें। रेट फाइनल है, रेट में कोई कमी पेशी नहीं है। काफ़ी दोस्त तंग करते हैं दोस्तों। अभी भी इस हालत में भी बच्चे में 27-28 किलो गोश्त है दोस्तों। इस हालत में भी, इस कंडीशन में भी 8 महीने का बच्चा है, अभी भी तकरीबन उसमें 27 किलो गोश्त है। 25 से 27 किलो गोश्त है दोस्तों। जाना नहीं, वीडियो एंड तक देखें इंशाल्लाह। अभी तो और भी माल बहुत है दोस्तों। जी दोस्तों, तो माशाल्लाह आज मेरे पास एक कमांडो बच्चा आया है 2027 के लिए। काफ़ी दोस्त बोलते हैं अख्तर भाई एंटिक कोई चीज़ निकाल के लाओ। तो दोस्तों आज माशाल्लाह मेरे पास ऐसा चीज़ लाया हूँ। कलर देखें बच्चे का खाली 2027 के लिए। ये देखें दोस्तों, 2027 के लिए बेहतरीन सौदा है, बेहतरीन कलर वाला दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 35,000 में बच्चा मिलेगा दोस्तों। किसी दोस्त को चाहिए ऐसा चीज़ दोस्तों आपको दे रहा हूँ कि दिल खुश हो जाएगा दोस्तों। लाखों वाली चीज़ आपको हज़ारों में मिल रही है। यही बकरा अगर आप कुर्बानी में इंशाल्लाह बेचें, बना के तैयार करके, तो कितने का बनेगा दोस्तों? सिर्फ और सिर्फ 35,000 में बनेगा। ये किसी दोस्त को चाहिए बकरा तो रब्ता करें। सिर्फ और सिर्फ 35,000 में ये कमांडो बकरा मिलेगा। जाना नहीं, वीडियो पूरी देखें। आज तो VIP माल लगेगा, VIP कलर वाला दोस्तों बच्चा मिलेगा। सिर्फ और सिर्फ 35,000 में कमांडो कलर में एक बकरा चाहिए, इसके लिए रब्ता करें। जिस्म देखें, वजूद देखें, और माशाल्लाह पूरा एक की तरफ से पूरा कलर बना, कहीं से दूसरा कलर नहीं है। सिर्फ और सिर्फ 35,000। जी दोस्तों, तो माशाल्लाह माशाल्लाह आज मेरे पास सारी नायाब कलर की जातन माल है दोस्तों। 3 महीने की गारंटी के साथ गाभन है दोस्तों। पिछवाड़े से जायरी आती है दोस्तों, चट्टे पे आ रही है बकरी। ये देखें दोस्तों, 3 महीने की गारंटी के साथ गाभन पट है दोस्तों। चड्डे पे आ रही है बकरी, पिछवाड़े के हिसाब से जायर बकरी है दोस्तों। जो भी दोस्त लेगा खुद ही आपको अंदाजा होगा तो ये बकरी गब्बन है दोस्तों। और पहली बात है, ये खीरी पट है, ना 4 दांत, ना 6 दांत, ना 2 दांत, खीरी पट है दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ तैयार हो जाना टोकन के लिए दोस्तों। टोकन के लिए तैयार हो जाना। सिर्फ और सिर्फ 55,000 में पट मिलेगी दोस्तों। किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए रब्ता करें दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 55,000 में ये एक नंबर जातन आपको नायाब कलर में मिलेगी, इसके लिए रब्ता करें दोस्तों। अगर किसी मंडी शंडी में होती तो दोस्तों इसका 90 लाख रुपया कम से कम मोल होता, मगर अख्तर भाई आपको देगा सिर्फ और सिर्फ 55,000 में ये नायाब कलर की पट, वो भी गारंटी वाली गावन 3 महीने की खीरी पट है दोस्तों। ये अगर 4 दांत 6 दांत में आएगी दोस्तों, ये बिल्कुल जाहिर है, मगर ये है कि लेडीज़ वगैरह वीडियो देखती है, इसकी वजह से नहीं दिखा रहा। तो ये है कि सिर्फ और सिर्फ 55,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए रब्ता करें। जी दोस्तों, तो एक और जोड़ी मेरे पास आई है दोस्तों। ये झातन बकरा है दोस्तों, एक नंबर क्वालिटी में तोते नाक वाला दोस्तों। और ये चूसी झातन मेरे पास दोस्तों, खीरी पट दोस्तों। ये खीरी पट है माशाल्लाह, और ये खीरा बकरा है दोस्तों। जो समझे वही रब्ता करे दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ रेट ऐसा बताऊंगा कि दिल खुश हो जाएगा दोस्तों। बकरा पड़ेगा 70,000 रुपये में, खीरा बकरा है दोस्तों। पट पड़ेगी 55,000 रुपये में। अगर कोई इकट्ठे लेगा तो दोस्तों जाओ 1,20,000 रुपये में दोनों पड़ेंगे। किसी दोस्त को चाहिए, इनके लिए रब्ता करें। ज़रा खुला करके चला के दिखाएं। तो सिर्फ और सिर्फ 1,20,000 में जोड़ा पड़ेगा दोस्तों। किसी दोस्त को चाहिए, बकरे के साथ पट लग रही है आज। तो दोस्तों सिर्फ और सिर्फ 1,20,000 में जोड़ा पड़ेगा। किसी दोस्त को चाहिए तो इसके लिए रब्ता करें दोस्तों। एक ही रेवड़ से मैंने माल पिछले वीडियो में पट लगाई थी मैंने, कल वाली वीडियो में, क्योंकि ये रेवड़ पूरा एक ही बंदे से मैंने लिया था। तो किसी दोस्त को चाहिए, इसी बकरे से लगी हुई है ये पट, तो रब्ता करें। सिर्फ और सिर्फ 1,20,000 रुपये में जोड़ी मिलेगी। अलग से कोई लेगा 70-55,000 रुपये दोस्तों पट के होंगे। किसी दोस्त को चाहिए, इनके लिए रब्ता करें। जाना नहीं, वीडियो एंड तक देखना दोस्तों। जी दोस्तों, तो ये पट मेरे पास खड़ी है एक नंबर टेडी में माशाल्लाह VIP कलर में। किसी दोस्त को चाहिए, सिर्फ और सिर्फ दोस्तों 45,000 में पड़ेगी। इसके लिए भी रब्ता करें। ये पट मेरे पास खड़ी है दोस्तों, एक नंबर अबलग में माशाल्लाह। जिस्म देखें, वजूद देखें, पट लगी हुई पट है, कजल पट है दोस्तों। जो कदर करे वही रब्ता करे दोस्तों। जाने दे, इधर जाने दे, जाने दे। ये देखें दोस्तों, जाने दे। सिर्फ और सिर्फ 45,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए रब्ता करें। जी दोस्तों, देखिए टेडी माशाल्लाह छोटे कद वाली मेरे पास खड़ी है, 0 साइज वाली, बिल्कुल माशाल्लाह नायाब कलर में। सिर्फ और सिर्फ 30,000 रुपये में, इसके लिए भी रब्ता करें दोस्तों। ये भी मेरे पास मौजूद है। सिर्फ और सिर्फ 30,000 रुपये में ये VIP कलर में टेडी 0 साइज वाली दोस्तों, इसके लिए भी रब्ता करें। ये भी मौजूद है मेरे पास दोस्तों। जी दोस्तों, तो ये भी मौजूद टेडी है मेरे पास दोस्तों। ये किसी के पास अच्छा बकरा है तो उससे जाके लगाएं दोस्तों, फुल गर्म में दोस्तों। और इसमें आधा किलो दूध भी है, किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए रब्ता करें। ये भी 40,000 रुपये की है दोस्तों। पॉइंटों के अंदर अच्छी है दोस्तों। दांतों में 4 है, 6 की तरफ आने वाली है।
फुल गर्म है दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 40,000 में किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए रब्ता करें। तो ये टेडी बकरी मेरे पास खड़ी है दूध वाली, किसी के पास अच्छा बकरा लगा दो, मगर एक दूध भी माशाल्लाह बकरी में अच्छा 3 पाव तक दूध है दोस्तों। इस बकरी के लिए रब्ता करें, ये भी मौजूद है टेडी खड़े कानों के घोड़े की तरह कानों वाली बकरी मेरे पास खड़ी है, सिर्फ और सिर्फ 45,000 में किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए रब्ता करें। 3 पाव आधा किलो दूध भी है दोस्तों, किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए भी रब्ता करें, मगर पॉइंट वाली बकरी है, किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए रब्ता करें। तो वीडियो का भी एंड हो गया, दुआ में याद रखना, अल्लाह पाक खुश रखे आबाद रखे, अल्लाह पाक आप लोगों का साया बच्चों पे रखे और बच्चों का साया ज़िंदगी भर आप लोगों पर रखे, सदा खुश रहें आबाद रहें।